मेरे प्यारे भाइयों एवं बहनों, नमस्कारम, ओम शांति। आज मैं आपको ऐसी चिकित्सा के बारे में बताने जा रहा हूँ जो प्राकृतिक चिकित्सा का एक अंग है, जिसका नाम है पैर का गर्म नहान। ये पैर का गर्म नहान ऐसा रामबाण इलाज है। उसमें एक 2 बाल्टी की ज़रूरत पड़ती है, एक चेयर की और एक कंबल की और एक तौलिए की। और ये पैर का गर्म नहान ऐसा नहान है कि इसको आप सुबह शाम अगर ले लेंगे 25-25 मिनट, कैसा भी जुखाम हो, कई साल का खांसी हो, नज़ला हो, कैसा भी जुखाम हो, 3 से 4 बार लेते लेते वो खांसी एकदम छोड़ के चली जाएगी। आपको जुखाम सदा के लिए गायब। अब वो करना क्या है, कुर्सी पे ऐसे बैठ जाना है और एक बाल्टी पानी एकदम गर्म होना चाहिए। और ये पानी इतना गर्म हो कि स्किन जो है सहन कर सके। और इसमें आपको भैया कुर्सी चेयर पास में रहेगा और ऐसे पैर डाल देना है गर्म पानी में। देखिए सहने लायक पानी है। पानी कम गर्म भी ना हो, पानी ज़्यादा गर्म हो, लेकिन स्किन सहन करने लायक पानी होना चाहिए। इसमें ऐसे बैठ जाना है, पैर को यहाँ तक डुबोना है और चुपचाप बैठ जाना है। और इसके बाद एक तौलिया आपको लेना है और ये तौलिया गीला करके गीली तौलिए को सिर पे रखना है ताकि सिर गर्म न होने पाए, सिर हमेशा ठंडा रहे। इसके बाद आपको क्या करना है, एक कंबल, एक मोटा कंबल या रजाई लाना है आपको और उसको ऐसे ओढ़ना है, ऐसे ओढ़ लेना है और बाल्टी को थोड़ा और नज़दीक करना है ताकि इस कंबल के दायरे में बाल्टी भी आ जाए। और आपको जो है ये आप देख पा रहे हैं, आगे पीछे का पूरा ढका रहेगा, पूरा ही ढका रहेगा। और कंबल बड़ा होना चाहिए ताकि ये बाल्टी भी इसी कंबल के दायरे में आ जाए। और ऐसे आपको इसके बाद एक गीला तौलिया सिर पे रखना है। ध्यान देना है तौलिया से पानी न चुए, निचोड़ के, ताकि सिर ठंडा रहे। मित्रों, ये पैर का गर्म नहान, इसका टाइम है 20 से 25 मिनट। आपको ऐसे बैठना है, 20 से 25 मिनट ऐसे बैठना है और पेट खाली रहे तो अच्छा है। सुबह शाम खाली पेट लेना है और 25 मिनट आपको ऐसे बैठे रहना है। कैसा भी जुखाम होगा, खांसी होगा, बिना दवा का इस प्राकृतिक इलाज से आप एकदम स्वस्थ हो जाएंगे और कोई दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और प्राचीन काल में हमारे पूर्वज लोग, हमारे ऋषि मुनि लोग इसी चिकित्सा पद्धति का इस्तेमाल करते थे और संपूर्ण स्वस्थ रहते थे। और इसमें ध्यान देने की बात एक और है कि 5-10 मिनट बाद ये पानी जो है नॉर्मल हो जाएगा। तो बगल में एक बाल्टी गर्म पानी रखना है आपको, गर्म पानी रखे रहना है और इसमें से 2 मग्घा पानी निकालिए, 2 मग्घा पानी निकाल के गिरा दीजिए। और इसमें जो है फिर से गर्म पानी, खौलता हुआ गर्म पानी सहने लायक, फिर इसमें डाल देना है ताकि इसका टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो ऐसे जो है आपको पूरा ओढ़ बीढ़ के आपको करीब 20 से 25 मिनट बैठना है। ये प्रक्रिया सुबह शाम करनी है और कैसा भी जुखाम होगा, खांसी होगा, आपको नमस्कार करके भाग जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।